نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار قال الله تبارك وتعالى في سورة الجمعة فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم برادران اسلام پردانشین خواتین ملت خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے سورۃ الجمعہ کی آیت نمبر 3 اور 4 پڑھی ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس آیت سے پہلے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے تعلق سے بیان فرمایا، هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتی ویزکیہم وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ۔ وہی اللہ تبارک تعالی جس نے ناخواندہ لوگوں میں، ان پڑھ لوگوں میں اللہ تبارک تعالی نے ایک رسول کو مبعوث کیا، ایک رسول کو بھیجا، رسول کو اللہ تبارک تعالی نے مبعوث فرمایا، هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم، رسول کو اللہ تبارک تعالیٰ نے بھیجا ناخندہ لوگوں میں۔ رسول کو بھیجنے کا مقصد کیا ہے؟ کہ وہ لوگوں میں کتاب و حکمت کی تعلیم دے، ان کو پاک و صاف کریں، ان کا تزکیہ کریں اور ان کو کتاب و حکمت کی تعلیم دیا کریں۔ حضرین گرامی، اس کے فوراً بعد اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ دیکھو، نبی کی بعثت سے پہلے یہ لوگ کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے تھے، نبی کی بعثت کے بعد، نبی کے نبی بن کر آنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کتاب و حکمت کی تعلیم دی، ان کو شرک و بدعت و خرافات سے پاک و صاف کیا، ان کی تعلیم و تربیت کا انتظام فرمایا۔ اس کے بعد یہ لوگ جو کل تک سب سے بدترین تھے بہترین بن گئے۔ پھر اس کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، اور پھر کچھ ایسے لوگ بھی جو ابھی تک ان سے ملے نہیں ہیں، صحابہ کے دور میں وہ رہے نہیں ہیں، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ان تک بھی پہنچے گی
और उनकी भी अल्लाह तबरक ताला ने तारीफ फरमाई है कि बाद में कुछ लोग ऐसे आएंगे जिनके पास ये सलाहियत और काबिलियत होंगी। फिर कहा ذَلِكَ فَضْلُ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَنْ يَشَاءُ, ये अल्लाह ताला का फदल है, अल्लाह जिसको चाहता है इनायत फरमाता है। ذَلِكَ فَضْلُ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَنْ يَشَاءُ, अल्लाह जिसको चाहता है अपने फजल से हमकिनार फरमाता है, फजल से नवाजता है। और अल्लाह ताला बड़ा फजल वाला है, बड़ा फजल वाला है। ये मनसबे बुलंद जिसको मिला उसको मिल गया, ये मनसबे बुलंद मिला जिसको मिल गया, हर मुद्दाई के वास्ते दारो रसन कहां है। हर एक को अल्लाह का ये फजल मिलना बहुत मुश्किल है। हाजरीन गिरामी, मैं आज आपके सामने अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस इमाम बुखारी रहमतुल्लाह की सीरत से हासिल होने वाले चंद दुरूस और इबरतों की तरफ रहनुमाई फरमाऊंगा। हाजरीन गिरामी, इमाम बुखारी की जिंदगी में हमारे और आपके लिए, तलबा के लिए, असातिदा के लिए, हाकिम के लिए, महकूम के लिए, अवाम के लिए, पब्लिक के लिए, हर एक के लिए बेहतरीन नमूना है, बेहतरीन इबरतें हैं। और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह गोया के इस आयत के मिसदाक हैं, व आखरीना मिनहुम लम्मा यलहकु बिहिम व ذالिका फदलुल्लाह युतीहि मन यशा अल्लाहु दुल फदलिल अज़ीम। हज़रत गिरामी, इमाम बुखारी को ये जो रुतबा मिला, ये मकाम मिला, शायद किसी को ये मकाम मर्तबा मिले। अल्लाह अकबर, जिनको अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस कहा जाता है, हदीस के बादशाह हैं वो, हदीस के अमीरुल मोमिनीन हैं। उनके शागिर्द इमाम मुस्लिम, वो भी पाए के मुहद्दिस हैं। हाँ, इमाम उनके शागिर्द, इमाम बुखारी के शागिर्द इमाम मुस्लिम, उन्होंने ये लकब दिया और कहा करते थे, आई अमीरुल मोमिनीन दाली उकब्बिल रिजलैका या अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस, आई अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस, आई हदीस के बादशाह आप मुझे इजाजत दे दीजिए, मैं आपके कदम चूम लूं। अल्लाह अकबर, इमाम बुखारी और मुस्लिम में ज्यादा उम्र का फर्क नहीं है। वैसे तो इमाम बुखारी के नाम से आप मशहूर हैं। बुखारी, ये बुखारा एक इलाके का नाम है, आप की बस्ती का नाम है, उस बस्ती से आप मंसूब हो गए। असल में ये आज उज़्बेकिस्तान में है, बुखारा आज उज़्बेकिस्तान में है। कदीम जमाने में जिसको हदीसों में आप सुने होंगे, खुरासान, खुरासान में आता था, और खुरासान का इलाका अफगानिस्तान, उज़्बेकिस्तान, कजाकिस्तान और ये सारे बेल्ट को कहा जाता है खुरासान का इलाका। आज उज़्बेकिस्तान में है बुखारा। उस जमाने में खुरासान के नज़ेरे निगरानी था, वहां पर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह पैदा हुए 194/4 हिजरी को और मिलादी के हिसाब से 810 ईस्वी को, और तकरीबन 62 साल हिजरी एतबार से और अंग्रेजी हिसाब से 60 साल 870 ईस्वी में और 256 हिजरी में एक शव्वाल ईद उल फितर के दिन आप इस दुनिया से रुखसत हो गए। आइए इस बीच में आपने क्या कुछ किया है आपके सामने रखूं। आपका नामे नामी इसमें गिरामी है मोहम्मद, आपका असल नाम है मोहम्मद। आपके वालिद का नाम है इस्माइल, आपके दादा का नाम है इब्राहिम, आपके परदादा का नाम है मुगेरा, उसके बाद आपके लकड़दादे का नाम है बरदसबा या बरदिसबा। नाम से आपको पता चल रहा है ये कोई मुसलमान नहीं थे। बरदिसबा या बरदसबा मजूसी थे, मजूसी थे। उनके बेटे मुगेरा, उनके बेटे मुगेरा बाद में इस्लाम कबूल किए हैं, इस्लाम कबूल किए हैं, और उनके ये पोते हैं इमाम बुखारी रहमतुल्लाह। अल्लाहु अकबर, बाप जैसे पाए के मुहद्दिस थे, यानी इमाम इस्माइल, बाप इस्माइल हैं, वो भी बड़े मुहद्दिस और बड़े आलिम थे, बेटे भी उनसे आगे बढ़े हैं। अल्लाहु अकबर, दोनों मुहद्दिस। अहले इल्म लिखते हैं
कि इस्लाम देखो ये अरबों के अपने घर की चीज नहीं है, और ऐसा नहीं कि ये इस्लाम अरबों का है। इसीलिए अल्लाह ने ऐसा निजाम बनाया, इस्लाम की बुनियाद कुरान और हदीस पर है। कुरान की हिफाजत अल्लाह ताला ने अरबों से की, कुरान की हिफाजत अल्लाह ने अरबों से करवाई, और हदीस की हिफाजत अल्लाह ताला ने अजमों से अजमियों से करवाई। चुनांचे मुहद्दिसीन में से आप देखोगे इमाम मुस्लिम के अलावा सारे के सारे अजमी हैं। इमाम सॉरी इब्ने कज़वीन यानी इब्ने माजा के अलावा सारे के सारे अजमी है। इमाम बुखारी अजमी है, अरबी नहीं है। इमाम मुस्लिम अजमी है, अरबी नहीं है। इमाम अबू दाऊद अजमी है, अरबी नहीं है। इमाम तिर्मिजी अजमी है, अरबी नहीं है। इमाम आगे आप चले जाइए जो मशहूर हैं, उनमें से सिर्फ इब्ने माजा एक अरबी है, सारे के सारे अजमी हैं। अल्लाह अकबर। शायर ने क्या खूब कहा है, है आया यूरिशे तातार के अफसाने से, है आया यूरिशे तातार के अफसाने से, पासबा मिल गए काबे को सनम खाने से। हाँ, अल्लाह ताला ने ये निजाम और ये सिस्टम बनाया है। हाजिरीन गिरामी, आपकी कुनियत थी, कुनियत यानी अबू और औरतों के लिए उम से जो शुरू होता है, आपकी कुनियत थी अबू अब्दुल्लाह। गरचे आपने कोई औलाद नहीं छोड़ी, आपने शादी की या नहीं कुछ पता नहीं है, पता नहीं है, लेकिन आपकी कोई औलाद नहीं है, आपकी कोई सुलभी, आपकी कोई खूनी औलाद नहीं है। इसके बावजूद भी उन्होंने कुनियत रखी अबू अब्दुल्लाह, अल्लाह के बंदे का बाप है। जैसे अम्मा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा, उनके कोई औलाद नहीं, उन्होंने अपने अपनी बहन अस्मा के बेटे अब्दुल्लाह के नाम के साथ उम्मे अब्दुल्लाह अपनी कुनियत रखा है। तो कोई बगैर औलाद के भी कुनियत रख सकता है। अल्लाह अकबर। इमाम बुखारी ने सगी औलाद तो सुलभी औलाद तो कोई नहीं छोड़ी, लेकिन दुनिया के हर सही अकीदे रखने वाला जिसको हदीस से मोहब्बत है, इमाम बुखारी से मोहब्बत है, इमाम बुखारी से उल्फत है, इमाम बुखारी को वो मुकाम मर्तबा देता है जो अपने सगे बाप को कभी नहीं देता है। रहीमहुल्लाह रहमतन वासिया। ये हदीस की खिदमत का ये आपको अल्लाह ताला ने ये मकाम और मर्तबा दिया है। हाज़रीन गिरामी, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह पैदाइश के बाद चंद दिनों के बाद आपके वालिद का सहारा आपसे उड़ गया। यतीम बच्चे थे, अभी छोटे बच्चे थे, यतीम बन गए। बाप का सहारा उड़ गया, लेकिन बाप काफी दौलत छोड़ के गए, बड़े मालदार थे, बड़े मालदार थे, बाप काफी दौलत छोड़ के गए। लेकिन इमाम बुखारी की अम्मी ने, उनकी वालिदा ने इस उम्मत पे एहसान किया है, उन्होंने इमाम बुखारी को पाला पोसा बड़ा किया है और इमाम बुखारी बनाया है। इस माँ का मेरी माँ और बहनें भी सुने, याद रखें, याद रखो, इस उम्मत पे इमाम बुखारी के वालिदा का एहसान है। उन्होंने ऐसे एक सपूत को छोड़ा है जिन्होंने कयामत तक के लिए एक निशानी कायम की है। अल्लाह अकबर। और याद रखो, इमाम बुखारी की किताब सही बुखारी की शरा लिखने वाले हाफिज इब्ने हजर अस्कलानी हैं, उनको तैयार करने वाले उनकी बहन है। अल्लाह अकबर। इमाम बुखारी के पीछे माँ का हाथ है और हाफिज इब्ने हजर अस्कलानी के पीछे उनकी बहन का हाथ है। हाफिज इब्ने हजर अस्कलानी बार बार ये कहा करते थे, ये मेरी बहन के साथ साथ माँ है, वही उम्मी बादा उम्मी, मेरी माँ के बाद ये मेरे लिए दूसरी माँ का मुकाम और हैसियत रखती है। अल्लाह अकबर। मेरी माँ और बहने, आप भी ऐसे बहुत बड़े बड़े कारनामा अंजाम दे सकती हो। और ये बिल्कुल सही बात है कि कहा जाता है एक हर एक कामयाब मर्द के पीछे एक औरत का हाथ होता है। बिल्कुल सही बात है मेरे भाइयों, इमाम बुखारी के पीछे एक औरत, उनकी वालिदा का हाथ है। चंद दिनों के बाद देखो, अल्लाह की आजमाइश जब आती है ना, पीछे पीछे आ जाती है। शौहर का सहारा चला गया, यतीम बच्चा चंद दिनों के बाद जो है नाबीना हो गया। इमाम बुखारी अच्छे भले इंसान, देखने वाला बच्चा था, लेकिन नाबीना हो गए। रोशनी जाती रही आंखों की,
माँ ने अल्लाह से इतनी दुआएं की। अल्लाहु अकबर। एक दिन खलीलुल्लाह इब्राहिम अलैहिस्सलाम वालिदा के ख्वाब में तशरीफ लाए और कहा कि तुमने इतनी आवाजारी की, इतनी दरख्वास्त की, इतना रोया है, अल्लाह ने तुम्हारी दिल की आवाज सुन ली है, एक माँ की पुकार की लाज रख ली है, तुम्हारा बच्चा देखने वाला हो गया है, नींद से बेदार हुआ, इमाम बुखारी देखने वाले बन गए। अल्लाहु अकबर। और इतनी रोशनी आई। जब मक्के का सफर किए आप, उस वक्त मुश्किल से 15 साल के आसपास में आपकी उम्र थी, हाँ, उस उम्र में मदीने में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोजा के पास बैठकर चांदनी रात में, कोई बल्ब नहीं, कोई लाइट नहीं, कुछ नहीं, चांदनी रात में चांद की रोशनी में सारी किताब अल कबीर, तारीख अल कबीर इमाम बुखारी की किताब है, सारी किताब उन्होंने लिखी चांदनी चांद की रोशनी में, कहा कि अल्लाह ने मेरी आंख में इतनी रोशनी दे दी। अल्लाह अकबर। इमाम बुखारी की मां का इस उम्मत पर बड़ा एहसान है। इमाम साहब बड़े हुए, बचपन में ही उन्होंने कुरान का हिफ्ज कर लिया और 10 साल की उम्र में हदीसों के याद करने का शौक और जज्बा ऐसा पैदा हुआ कि याद करते चले गए। यहां तक कि 10-11 साल की उम्र में इतने मशहूर हो गए कि उन्होंने एक बार नबी को ख्वाब में देखा कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके ख्वाब में आए और उन्होंने देखा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द मक्खियां भिनभिनाहट कर रही है, मक्खियां भनक रही है, मक्खियां उड़ रही है और इमाम बुखारी उन मक्खियों को हटा रहे हैं। तो गोया कि ये ताबीर का उसके बाद से नबी की सही और ज़ईफ हदीसों को अलग थलग करने का शौक और जज्बा पैदा हुआ और मैं नबी की सही हदीसों को जमा करने लगा और ज़ईफ हदीसों को एक अलग करने लगा। गोया कि ये ताबीर है कि नबी पर जो गलत किस्म के हदीसें घड़ी जा रही है, मंसूब की जा रही है, उन हदीसों को इमाम बुखारी अलग कर रहे हैं, इन मक्खियों को अलग कर रहे हैं। उनके इल्म का ये अंदाजा, ज़हानत का ये अंदाजा लगाइए। 11 साल की उम्र थी और उस वक्त बुखारा में एक बहुत बड़े मुहद्दिस थे, इमाम दाखिली रहमतुल्लाह, उनके दर्स में जाके बैठते थे। इमाम दाखिली हदीस बयान करते करते एक हदीस की सनद में थोड़ी सी चूक हो गई। उन्होंने कहा कि यह हदीस अन सुफियान अन अबी जुबैर अन इब्राहिम, यानी सुफियान इब्राहिम ने जुबैर से, सुफियान ने जुबैर से, जुबैर ने इब्राहिम से हदीस रिवायत की। इमाम बुखारी ने कहा उस्ताद मोहतरम, जुबैर ने इब्राहिम से कोई हदीस नहीं सुनी। दंग रह गए, पाए के मुहद्दिस। कहा अच्छा ऐसी बात है, हाँ, बराए मेहरबानी अगर आपके पास असल नुस्खा हो किताब में जाके रुजू कर लीजिए। उस्ताद मोहतरम गए, किताब से रुजू किए, इमाम बुखारी ने जो कहा वही हुआ और उस्ताद की बड़पन देखो, भरे महफिल में कहा इस बच्चे ने सही कहा है। अल्लाह अकबर। हाँ, ये इनकी जहानत, कंप्यूटर भी फेल है आज उनकी जहानत के सामने। इमाम बुखारी उसके बाद तलब इल्म के लिए 11-12 साल के बाद बाहर निकलना शुरू किए, बाहर निकले और उन्होंने मुख्तलिफ इलाकों का सफर किया है। सबसे पहले हिजाज गए, मक्का गए, मदीना गए, मदीने में तारीख अल कबीर लिखी, मदीने के बाद आप शाम गए, बगदाद गए, कूफा गए, बसरा गए, यमन गए, मिस्र गए और फारस, खुरासान और इलाके में सफर किए। अल्लाह अकबर। अहले इल्म लिखते हैं इमाम बुखारी ने इतना सफर किया हदीस के हुसूल के लिए, एक कई हजार किलोमीटर उस जमाने के हिसाब से अगर देखा जाए। अल्लाह अकबर, इतना सफर उन्होंने किया। इल्म के खातिर हमें सफर करना चाहिए। और जब, याद रखिए, आदमी जब बहुत ज्यादा मशहूर हो जाता है ना, उसके हासिदीन भी, हाकिदीन भी उसे बढ़ जाते हैं। आदमी की शोहरत, उनकी जहानत, उनकी सलाहियत, उनकी काबिलियत देखकर लोग जलने लगते हैं। और हुआ इमाम बुखारी के साथ भी यही मामला। हद तो यह है, इमाम बुखारी पर जलने वाले खुद उनके असातिदा भी थे। अल्लाह अकबर। इमाम बुखारी के असातिदा भी उन पर जलने लगे और ऐसी ऐसी कार्रवाई उनके खिलाफ हुई। जब वो बगदाद पहुंचे तो बगदाद के उलामा ने उनका इम्तिहान लिया। क्या इम्तिहान लिया कि देखते हैं कि इमाम साहब
कि ज़िहानत का इतना चर्चा है, कितने ज़हीन हैं आप। 100 हदीसें लिए, हदीस की सनद और मतन, सनद का मतलब नबी से सहाबी कौन है, सहाबी से ताबी कौन है, फिर उसके बाद तबे ताबीन कौन है, यानी उस मुहद्दिस तक सारे 100 हदीसों के नाम याद रखना, ये हदीस किससे है, वो हदीस किससे, इन्होंने इससे सुनी नहीं सुनी। आज हमें अगर कहा जाता बाप का नाम क्या, बोल देंगे दादा का नाम, या मुश्किल से 50% लोग बोल देंगे, पर दादा का नाम है 90% नहीं बता पाएंगे। उसके बाद लकड़ दादा का नाम तो सब बगले झाकेंगे। हाँ, और इस 100 हदीसों के सारे रावी रुवात गड़मड़ कर दिए, इमाम बुखारी ने सारों को दूध का दूध पानी का पानी कर दिया, ये हदीस फुला से है, फुला से, फुला से, ये हदीस इनकी मतन नहीं है, ये मतन फुला सनद से, फुला सनद, पूरा का पूरा उन्होंने गोया के एक रिकॉर्ड की तरह बता दिया। सब ने कहा अगर ये बच्चा जिंदा रहेगा अल्लाह की कुदरत की एक निशानी बनेगा, वाकई माने में वो निशानी बने। ये उनकी ज़हानत है। अगर आप उनके तकवार तहारत की बात करें, इमाम बुखारी के तकवार तहारत की अगर बात करें, इमाम बुखारी सफर के दरमियान एक बार समंदर के सफर में थे, समंदर का सफर कर रहे थे, और बगदाद के वाली को पता चला, बड़े आदमी हैं, तो उनकी खिदमत के लिए एक आदमी को मुतय्यन कर दिया कि तुम इमाम साहब की खिदमत पे लगे रहो सफर के दरमियान। इमाम साहब चूंकि मालदार थे, इमाम बुखारी काफी मालदार थे, साथ में 1000 अशरफी, अशरफी का मतलब सोने के सिक्कियां, सिक्का सिक्का, 1000 सिक्का लेकर निकले। जो खादिम थे खिदमत करते करते बातों बातों में उन्होंने बता दिया, बातों बातों में बता दिया कि मेरे पास 1000 अशरफिया हैं। अब उसकी आंखें लाल हो गई, सुबह उठा, उठने के बाद हंगामा शुरू किया, चीखना चिल्लाना शुरू किया, रोना धोना शुरू किया, गिरेबान फाड़ने लगा, सर पीटने शुरू किया, क्या हुआ क्या हुआ, कहा कि मेरे 1000 अशरफियां गुम हो गई, किसी ने चुरा लिया। हाँ, इमाम साहब कितना मलाल हुआ, कि अजीब आदमी है, मैंने बताया और मेरे ऊपर इल्जाम लगाना शुरू कर दिया। सबकी तलाशी ली जा रही थी, समंदर के बीच में आना, कौन कहां भागेगा, कोई तो भाग नहीं सकता, सबकी तलाशी ली जा रही थी। इमाम बुखारी ने सोचा मेरे सीरत पर इल्जाम आएगा, मेरे ऊपर एक दाग और धब्बा आएगा कि मैंने चुराया है, मेरे सारे किया कराए पर पानी फिर जाएगा, मेरी हदीस काबिले कबूल नहीं होगी, मैं ज़ईफ रावी हो जाऊंगा, इसलिए कि मुझ पर झूठ का और चोरी का इल्जाम लग जाएगा। उन्होंने चुपके से उठाया और 1000 अशरफियां समंदर में डाल दी। सब की तलाशी ले ली गई, कहीं भी अशरफिया मिली नहीं। कहा कि पागल आदमी, खामखा में नाटक कर रहे हो, कहीं तो अशरफिया है ही नहीं, और लोग तो यहां से गए नहीं, यहां कश्ती में समंदर के बीच में कहां जाएगा, कहीं नहीं है। उसके बाद उस आदमी ने बाद में उतरने के बाद पूछा, इमाम साहब आप तो झूठ नहीं बोलते हो, आपने कहा था ना कि आपके पास 1000 अशरफिया हैं, वो कहां हैं। कहा कि मैंने समंदर में डाल दिया। कहा कि इतना बड़ा तुमने कुर्बानी दी, इतनी बड़ी कुर्बानी दी, इतना बड़ा खसारा कबूल किया। कहा कि हाँ, हमें ये दुनिया से कोई मतलब नहीं है, दुनिया का खसारा कबूल है, दुनिया का नुकसान कबूल है, लेकिन आज नहीं आने देंगे, शख्सियत पे धब्बा आने नहीं देंगे। कहा कि देखो, मेरे ऊपर इल्जाम लगेगा, धब्बा आ जाएगा, चोरी का इल्जाम लगेगा, उलमा ऐसे होते हैं। याद रखो मेरे भाइयों, उन्होंने कहा कि देखो मेरी हदीस नाकाबिले कबूल हो जाएगी, चे जाए ठुकरा दूंगा ये दुनिया, दुनिया की दौलत, दुनिया का मनसब है छे बर्बाद है, कुछ नहीं है। अल्लाह अकबर, बताओ वो दौलतमंद कहां है, कौन उनको याद करते हैं, वो हदे वाले कहां है, कौन उनको याद करता है, इमाम बुखारी को जो याद करने वाले हैं। हाजिरीन गिरामी, ये इनकी तकवा और तहारत की बात है। आगे बढ़ें, एक और इमाम बयान करते हैं। इमाम बुखारी एक मर्तबा नमाज पढ़ा रहे थे, नमाज से फारिग होते ही कपड़े कमीज अपने उतार दी, कमीज उतारने के बाद लोग परेशान हुए, क्या मामला है। कहा कि देखो मेरे पीठ पे कोई डस रहा है, देखा कि एक जहरीला जानवर आपके पीठ में 17 जगह पर डंग लगाया है, लेकिन नमाज से उन्होंने नमाज तोड़ी नहीं और किसी को भनक भी नहीं लगी है। अल्लाह अकबर, आज हम नमाजों में नाचते हैं, दाढ़ियों से खेलते हैं, पता नहीं क्या क्या करते हैं। मेरे नौजवान भाइयों, आज खुतबे में बैठकर हमें वो
وہ لذت نہیں ہے, وہ ایمان کی کیفیت نہیں ہے, نماز میں خشوع خضوع نہیں ہے. ہم کیا کرتے ہیں, خطبے میں 10 بار موبائل چیک کرتے ہیں, پتہ نہیں کیا کیا کرتے ہیں, سلام پھیرتے ہی سب سے پہلے موبائل دیکھتے ہیں. اللہ اکبر. نوجوانوں, عبرت حاصل کرو امام بخاری کے ان 2 واقعات سے. انہوں نے دیکھو دنیا کو ٹھکرا دیا ہے لیکن اپنے شخصیت پہ آنچ نہ آنے دیا. حضرین, امام بخاری کے وعدے کا یہ پاس دیکھو, پاس و لحاظ دیکھو. آپ کاروبار تجارت بھی کیا کرتے تھے, بڑے مالدار تھے, کاروبار و تجارت کرتے تھے. آپ یہ نہ سمجھو کہ بھائی ہر عالم, ہماری مینٹلٹی کیا ہے, عالم غریب رہنا, میرے احسان تلے پلتے رہنا ہے, عالم اچھا پہنا, اچھا گھوما, اچھا رہا, اچھا کچھ بنایا تو آنکھیں لال ہو جاتی, کہاں سے آیا پتہ نہیں, بد منٹیاں ملتی, اوپر کی ملائیاں بہت ہے, فلاں ہے, یہ ہے, وہ ہے, غلط فہمی کیوں کرتے ہو؟ کوئی ضروری نہیں ہے. ہو سکتا ہے ان کے باپ دادا کی جائیداد ہو, ہو سکتا ہے کہ وہ کچھ اور صحیح کرتے ہیں. کیا تمہارے گھر میں ڈاکہ ڈالا, چوری کیا, ہاتھ پھاڑ گیا, بھیک مانگا, کچھ اور کیا ہے کیا؟ یاد رکھو میرے بھائیو, یاد رکھو امام بخاری بھی ایسے بڑے مالدار تھے لیکن دنیا والوں نے ان کے ساتھ بھی غلط سلوک کیا. آگے آپ دیکھو گے اس امت کا یہی معاملہ ہے کہ یہ علماء حق کے ساتھ یہی معاملہ کرتے ہیں. رات میں کچھ لوگ آئے اور آپ کے ساتھ ایک معاملہ طے ہوا, ایک معاملہ طے ہوا کہ 5000 میں, 5000 دینار یا درہم میں یہ تجارت کاروبار ہم نے کر لیا, ٹھیک ہے صبح آ کے لے کر جاؤ, بات ہو گئی. صبح آیا اور ایک نے 10000 کا آفر کیا, 10000 کا آفر کیا. امام صاحب نے کہا نہیں, میں نے زبان دے دی ہے, اب اسی میں میں قائم رہوں گا. یاد رکھو میں تمہیں 10000 میں دینے والا نہیں ہوں. حضرین گرامی, امام بخاری کے تقوی طہارت کی بے شمار مثالیں ہیں. ایک محدث تھے, وہ نابینا تھے, امام بخاری ان کے درس میں جا کے بیٹھتے تھے. ایک دن وہ نابینا محدث حدیث سنا رہے تھے, بڑے خوش تھے, بڑے خوشی میں جو ہے اپنے ہاتھ پیر ہلا رہے تھے. کچھ نابینا لوگ کرتے ہیں ایکٹنگ, ان کو پتا نہیں چلتا. امام بخاری کو ہنسی آ گئی, ہنسی آ گئی ان کی خوشی پر. بعد میں بخاری کو احساس ہوا, امام بخاری نے جا کر کہا, اے ابو المعشر, ان کا نام ابو المعشر تھا, آپ مجھے معاف کر دیجیے. انہوں نے پوچھا کس بات کی معافی, کہا کہ اس دن میں آپ کے درس میں آپ پر ہنس دیا تھا. یعنی اللہ تعالیٰ آپ کو نہیں پوچھے گا. اللہ اکبر. یہ امام بخاری کے تقوی طہارت, آپ کے وعدہ نبھانے. اور امام بخاری پائے کے جر و تعدیل کے عالم تھے. آج جر و تعدیل کے نام پر بہت سارے نوجوان کچھ علماء کو غلط استعمال بھی کرتے ہیں, اور جرا کے نام پر کے, یعنی علم حدیث میں کون راوی صحیح ہے ضعیف ہے, اس پر جرا میں اتنا آگے بڑھ جاتے ہیں, ہر ایک پر اناپ شناپ جرا کرتے ہیں. امام بخاری بہت سوچ سمجھ کر کسی پر جرا کرتے تھے. اور امام بخاری اگر اتنا کہہ دیں فی ہی نظر, اس آدمی میں کچھ نظر ہے, ذرا محلے نظر ہے, بہت بڑا الزام ہو گیا, بہت بڑی بات ہو جاتی تھی. راوی ضعیف ہیں, فی ہی نظر کہہ دے تو. اتنا بڑا مقام اور مرتبہ امام بخاری رحمہ اللہ کا تھا. ایک صاحب نے امام بخاری سے قرض لیا 25000 دینار یا درہم, اس زمانے میں کوئی معمولی بات نہیں ہے. امام بخاری مزاربت کرتے, یعنی پیسہ دیتے اور پروفٹ کے بنیاد پر, کسی محنت اس کی ہے, امام بخاری کا پیسہ ہے, اس بنیاد پر پروفٹ لے کے وہ گزارا کیا کرتے تھے. یاد رکھو میرے بھائیوں, اس طرح سے علماء بھی کر سکتے, ان کو بھی کرنا چاہیے. اور یاد رکھو علماء کے لیے تو یہ ہونا چاہیے آج جیسے خلافہ اربعہ باقاعدہ خدمت بھی کرتے تھے اور وہ بیت المال سے وظیفہ لیتے تھے, تو باقاعدہ بیت المال سے وظیفہ علماء جو خدمت کر رہے ہیں عوام کی وہ لے سکتے ہیں. اور یاد رکھو یہ کوئی آپ کے امپلائی کی بات نہیں ہے, یہ آپ کی خدمت جو کر رہے ہیں آپ ان کو اور زیادہ سراہتے ہوئے قبول کرنا چاہیے. اور یاد رکھو میرے بھائیو, یہ معاملہ علماء اکرام کے ساتھ بھی ہونا چاہیے کہ آپ مزاربت کرو, کاروبار کرو, تجارت کیا کرو, اور اگر آپ نے ان کو موقع نہیں دیا ہے, موقع نہیں ہے, تو آپ پر یہ ذمہ داری بنتی ہے ان کی کفالت کیا کرو, ان کی کفالت. یہ ان پر احسان نہیں ہے, یاد رکھو یہ احسان نہیں ہے, یہ ان کی عزت افزائی ہے, یہ ان کا حق ہے. حضرین گرامی, 25000 لے کر آدمی دے نہیں رہا تھا, بہت پریشان کر رہا تھا. کسی نے کہا آپ جا کر حاکم وقت کے پاس شکایت کر دیجئے, آپ اتنے بڑے امام ہیں, آپ کی بات چلے گی. انہوں نے کہا میں حاکم وقت کے پاس جاؤں اور اپنا کچھ حق لے لوں, حاکم وقت
कल के दिन मुझसे कुछ अपना हक मांगेगा, कुछ कहलाएगा, कुछ बुलवाएगा और मैं उस वक्त हक के सिवा कुछ नहीं बोल पाऊंगा। मैं उनका एहसान लेना नहीं चाहता हूं। याद रखो, हमेशा उलामा का ताल्लुक अवाम से रहा है और हुक्काम हमेशा इन पर जुल्म करते रहे हैं। आगे आप बढ़ो। इमाम बुखारी इतनी सारी चीजों को बर्दाश्त करते करते आखिरकार क्या हुआ, सारी दौलत उनकी चली गई। उनके एक साथी बयान करते हैं, हम लोग एक जगह पर हदीस लिखने के लिए थे, इमाम बुखारी भी हमारे साथ थे। चंद दिन हदीस के महफिल में नहीं आए तो हमने ढूंढना शुरू किया, देखा कि अपने रूम में बेहोश पड़े हैं और जिस्म पे सारा कपड़ा भी नहीं है। मालूम करने पर पता चला कि उन्होंने सब कुछ बेच दिया, यहां तक कि जिस्म के चंद कपड़े भी बेच दिए हैं, सारी खत्म हो गए। अब खाने पीने के लिए कुछ नहीं है, लेकिन उनकी खुददारी देखो, खुददारी देखो। ये खुददारी देखकर लोग समझते हैं कि बहुत कुछ है। याद रखो मेरे भाइयों, ये उलामा की खुददारी होती है और वो किसी के सामने हाथ नहीं फैलाते हैं। याद रखो, ये भूखे मर जाते हैं लेकिन हाथ नहीं फैलाते, किसी के सामने बोलते नहीं है। हज़रीन गिरामी, ये उनका हाल था। फिर लोगों ने उनको, उनके लिए कुछ इंतजाम किया है। हज़रीन, इमाम बुखारी ने अपनी किताब लिखने से पहले कहा कि मुझे 3 लाख हदीसें सनद के साथ याद है, 3 लाख हदीसें सनद के साथ याद है, 1 लाख सही, 2 लाख ज़ईफ। मैंने उन 1 लाख में से अपनी किताब में सिर्फ 6,000 हदीसों को रखा। कैसे? एक हदीस को लेता, 2 रकात नमाज पढ़ता, इस्तिखारा करता, शरे सदर होता, वो हदीस लिखता। ऐसे मैंने हर हदीस के साथ किया। अल्लाह अकबर, क्या कुर्बानी! देखो, हर हदीस के साथ मैंने ये काम किया है। इमाम बुखारी इतनी मेहनत किए, आखिरकार उनकी किताब सारी किताबों में रूए जमीन पर कुरान के बाद सबसे सही तरीन किताब बन गई। हाँ, सबसे सही तरीन किताब बन गई है। और वाकई माने में आज बुखारी से मोहब्बत, सही बुखारी से मोहब्बत दीन और ईमान की अलामत है, नबी की इताअत और फरमा बरदारी की अलामत है। इमाम बुखारी का ये मुकाम और मर्तबा मेरे भाइयों, वाकई माने में ये एक बहुत बड़ी बात है। हाजिर निगरामी, एक मुहद्दिस नजम बिन फुजाइल फरमाते हैं, इमाम बुखारी के इंतकाल के बाद मैंने इमाम बुखारी को ख्वाब में देखा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे आगे चल रहे हैं और इमाम बुखारी नबी के पीछे पीछे चल रहे हैं। नबी जहां कदम रख रहे हैं, इमाम बुखारी भी हूबहू वही वही कदम रख रहे हैं, एक कदम भी आगे पीछे नहीं है। तो मैंने ये ताबीर की, इमाम बुखारी ने जो हदीस लिखी है हूबहू सही है। इमाम बुखारी फरमाते हैं, मैंने इस हदीस को बयान कर लिखने के बाद मेरे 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 जो उलामा थे, मेरे जो असातिदा थे, कई एक के पास मैंने पेश किया है और सब ने